भाई रखीदेले भाई, देखो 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 रखीदेले। ओ माय गॉड, चलो चलो चलो। मैं एक्चुअली थोड़ा 2-4 किलोमीटर जाऊंगा, नहीं छोड़ देंगे भाई। इधर रखिले गाड़ी तापर पड़े गले। देखु भाई साहब बहुत बुरा लगा यार, बहुत बुरा लगा भाई। रही गले रखी दिया रही गले। लेकिन आपको ऐसा क्यों लगा कि मेरे लिए पेमेंट आपको करना चाहिए? भैया आगे जा रहे हो? आओ खरा जो भलिया होउची भाई, खरा जो भलिया होउची। ये सिटी एरिया में लिफ्ट नहीं मिल रहा है, थोड़ा तो कर दो। मेरा पास पर्सनल टेंट है, तो कहीं पे थोड़ा बाहर स्टे करने के लिए जगह दे देंगे तो